घर की हवा को बनाइए शुद्ध और ताजा सिर्फ इन 5 सुंदर इंडोर पौधों के साथ। पहला है पर्पल हार्ट। इसका गहरा बैंगनी रंग घर को देता है स्टाइल और हवा को करता है साफ। दूसरा है रबर प्लांट। कम रोशनी में भी चलता है और हवा से जहरीले तत्वों को हटाता है। तीसरा है ड्रेसिना। इसकी रंगीन पत्तियां नजरें खींचती हैं और ये हवा से जहरीले गैसों को फिल्टर करता है। चौथा है रोहियो, छोटा मगर दमदार पौधा जो घर की हवा को कर देता है ताजा। पांचवा है इसके पीले हरे पैटर्न वाली पत्तियां सजावट के साथ साथ हवा भी साफ करती हैं। अब शुद्ध हवा और सुंदर घर दोनों पाइए इन आसान इंडोर प्लांट्स के साथ।